الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا <applause> ربي صلى الله عليه وسلم کی प्यारी, प्यारी ज़बान से निकलने वाली हर बात प्यारी है और हर बात निराली है हर, हर दुआ मकबूल हो जाने, जाने वाली है और प्यारे सहाबा से खूब बरकतें पाई हैं इन बरकतों में ईमानी रूहानी इलमी जिसमानी और माली हर तरह की बरकतें शामिल हैं आइए जिसमानी बरकत मिलने के, के ने कुछ ईमान अफरोज वाक सुनते सुनाते हैं, हैं। इंशाल्लाह हमारी ईमान को रूह, को, रूह को ये जिला, जिला बख्शने वाले होंगे इनशा मोला शेर खुदा वजहुल करीम गर्मी में गर्म कपड़े और सर्दियों में ठंडे कपड़े पहनते थे किसी ने वजह पूछी तो इन फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गजवा खैबर के दिन मुझे, मुझे बुलाने के लिए किसी को भेजा उस वक्त उस मेरी आंखें दुख रही थी मैंने बारगाह अकदस में हाजिर होकर दुख माजरा अर्ज किया तो आप, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने अपना लुआबे दहन यानी थूक मुबारक मेरी आंखों में लगाया और साथ ये दुआ भी फरमाई अल्लाहुम्मा फरमाते उस दिन से मुझे ना तो गर्मी लगती है ना ही सर्दी लगती है अल्लाह अकबर आइए सीधा फातिमा का वाक्य सुनते एक मतलब बीबी फातिमा में बारेर हूँ तो चेहरा मुबारक भूख की, की शिद्दत शिद्द शिद्द से शिद्द जद हो रहा आप सलम ने दुआ की पेट भरने वाले ए आजिज को बुलंद करने वाले तू फातिमा बिनते मुहम्मद को भूखा मत रख दुआ की बरकत ये जाहिर हुई कि उसी वक्त बीबी फातिमा रदी अल्लाह गाद। के चेहरा मुबारक की तो ज़र्दी जो थी सुर्खी में वो बदल गई आपका चेहरा मुबारक की जर्दी पर सुर्खी गालिब आ गई बाद में किसी ने पूछा तो सयदा तोयीबा तोहिरा बीबी फातिमा रदी अल्लाह तहा ने फरमाया कि इसके, इसके बाद कभी, कभी, कभी नहीं, नहीं, नहीं हुई अकबर हज़रत दुआ के लिए आज की तो नबी रो करीब बुलाया फिर आपका हाथ पकड़कर आपके सर पर अपना हाथ फेरा और ये दुआ दी अल्लाह तुझे, तुझे बरकत दे।, दे इस दुआ की बरकत का जहूर तो कुछ यूं हुआ कि जब किसी बकरी, बकरी या ऊंटनी का थन सूज जाता या आदमी के जिस्म पर किसी जगह सूजन आ जाती तो आप बिस्मिल्लाह ही कहकर अपने सर पर उसी जगह मस करते जहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्ते मुबारक फेरा था फिर अपना हाथ वरम की जगह पर फेरते तो वो वरम दूर हो जाता अल्लाह अकबर सेधना सेधना अब्दुल्ला बिन अपनी मुबारक गोद में बिठाया और मेरे लिए और मेरी औलाद के लिए बरकत की दुआ दी इस दुआ का फायदा यह हुआ कि ये पहचान बन गई कि ये लोग बूढ़े नहीं होंगे अल्लाह उम्र चौरानवे साल इनके न साहिब बिन यजीद रजी अल्लाह ये, ये चुरानवे साल की उम्र में भी कवि और तवाना, तवाना थे और यकीन, यकीन से फरमाते थे कि मुझे अपने कानों और आंखों से जो फायदा हासिल हो रहा है वो दुआए रसूल की बरकत से, से है मैं बचपन में बीमार हुआ तो खाला मुझे बारगाह रिसालन में ले आई रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मेरे सर पर अपना दस्ते अकदस फेरा और बरकत की दुआ की प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बरकत की दुआ की उसकी वजह से आप चौरानवे नाइन्टी फोर साल की उम्र में भी कवी और तवाना थे अल्लाह अकबर

ने एक, एक मरतबा किया तो कलीमात को इसके लिए नफा बख्श बना दे तो इस दुआ की यह बरकत जाहिर हुई कि आप रदी अस्सी साल के हो गए मगर आपका कोई बाल सफेद ना देखा गया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर एक मरतबा

आपकी उम्र सौ साल से बढ़ गई मगर सर और दाढ़ी के दारी सिर्फ, सिर्फ चंद, चंद बाल चेहरे, चेहरे पर ना पड़ी और चेहरे की और रौनक तो आखिरी उम्र तक कायम रही हजरत साबि जैदी बार में हाजिर हुए और मेरे पाओ में लंगड़ाहट है लंगड़ा पन जो जमीन को नहीं छू पाता सल्लल्लाहु अलैहि ने, ने इनके लिए दुआ की तो पाँव बिल्कुल ठीक हो गया यहाँ तक, तक के तक दूसरे सही, सही पाँव की तरह हो गया अल्लाह वलीद बिन गयात वलीदी बर्स का मर था सलम ने इनके लिए दुआ की तो इसकी बरकत से आप रजी अल्लाह हो गए

इलाही इसे साबित रख इसे हिदायत देने वाला और हिदायत याफ्ता बना दे हजरत जरीर रजी अल्लाह फरमाते हैं दुआए नबवी मिलने के बाद मैं अपने घोड़े से कभी नहीं गिरा अल्लाह अकबर अल्लाह करीम हमें हमें भी प्यारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा शब अशरा वसल्लम की दुआओं के फैजान से माला माल वसल्लम